चलिए शुरू करते हैं। मैं उसे खरीदना चाहता हूँ, मगर मैं उसे बेचना नहीं चाहता। सोच लीजिए, मुंह मांगी कीमत दूंगा। मैं फिर भी तैयार नहीं हूँ। 50 में भी नहीं। अरे भैया 55 में भी नहीं। 60 में। तब समझता क्यों नहीं? मैंने बोल दिया ना आपको। सब लोग ध्यान से सुनिएगा। धनिया से बनती है चटनी, और जो लोग मेरी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर न करें, अच्छा, उनको कूटे उनकी पत्नी। घर में चोरी ना हो इसलिए कुत्ता पाला था साहब, साला कुत्ता ही चोरी हो गया। Brother, you won't mind, will you? No. Brother, you won't mind. No, brother, I'll accept it. A friend did the work so that the enemy wouldn't know. ये वीडियो बनता। देवर जी ने बोलिया एक गिलास सरसों। एक गिलास सरसों। तुम्हारी शादी परसों। इतनी खुशी। अब बोलो पेंसिल। पेंसिल। तुम्हारी शादी कैंसिल। एक दिन मैंने भी दिमाग चलाया, फिर वो चलते चलते काफी दूर चला गया और आज तक वापस नहीं आया। अरे भाई, तुमको गोरा होना है? हाँ भाई, कैसे? तो सीखो ऐप डाउनलोड करो। पता नहीं मैं कब ये जान पाऊंगा कि लिपस्टिक का टेस्ट मीठा होता है या कड़वा। भाई तुझे कल लड़की वाले देखने आए थे, क्या हुआ? छोड़ो यार, क्या ही बोले। क्यों, लड़की कुछ बोला क्या? लड़की बोल रही इसी डिजाइन में दूसरा कलर दिखाओ। अरे भाई, आपकी सारी वीडियो वायरल जा रही है, ऐसा कौन सा मंत्र मार दिया आपने? साला बीवी भी गजब की चीज है। सबको पता होता है कि लाने के बाद जिंदगी झंड होगा, फिर भी साले सब खुशी खुशी लाते हैं। भाई, दुनिया में सबसे बड़ा जादू कहाँ पे होता है? भाई, ब्यूटी पार्लर में। जाती कोई और है, आती कोई और है। अगर आपका हाथ पकड़कर चलने वाला कोई नहीं है तो परेशान ना हो, आप अपने हाथ जेब में रखकर भी चल सकते हो, बिल्कुल ऐसे। अरे जा, मुझे किसी की जरूरत नहीं है। मेरा वैसे दिमाग खराब हो रहा है, फॉलोअर्स नहीं बढ़ रहे मेरे। तुमने मुझे ब्लॉक क्यों किया? तूने मुझे काला क्यों बोला? ब्लॉक करने से गोरा हो गया क्या? भाई, कभी किसी लड़की का मैसेज पढ़ते हुए तेरे आंखों में से आंसू आए? आंसू तो दूर की बात, पहले मैसेज तो आए। वादा करो कि तुम जहर खा लोगे पर मुझे धोखा नहीं दोगी। मैं वादा करता हूँ, मैं तुम्हें धोखा दे दूंगा लेकिन जहर नहीं खाऊंगा। भाई तुझे कल लड़की वाले देखने आए थे, क्या हुआ? कितनी बार